नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे लिवोलिन सिरप के बारे में। इसमें आपको 1 mg पर 5 ml में मिलेगा। यह सिरप आपको 100 ml में अवेलेबल हो जाएगी और इसमें आपको कई फ्लेवर भी अवेलेबल हो जाएंगे जो कि किड्स को काफ़ी पसंद आते हैं। इसमें एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स लीवोसल्ब्यूटामॉल है। इसका यूज बेसिकली स्मॉल चिल्ड्रन में किया जाता है। इसका डोज 2.5 ml से लेकर 5 ml दिन में 2 बार डॉक्टर की सलाह अनुसार बच्चे की एज और वेट को देखकर तय किया जाता है। सेल्फ मेडिकेशन खुद से नहीं करना है। इसका यूज स्मूथ मसल को रिलैक्स करने के लिए किया जाता है। यह हमारी लंग्स में मौजूद स्मूथ मसल को रिलैक्स करती है जिससे कि बच्चा आसानी से सांस ले पाता है। यह बीटा 2 एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट होता है। इसका यूज ब्रोंकाइटिस में किया जाता है। इसका यूज वेट कफ, कोल्ड, स्नीजिंग, रनी नोज में भी किया जाता है। यह हमें कंजेशन में आराम देती है। इसका यूज COPD, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, अस्थमा, निमोनिया जो छोटे बच्चों में हो जाता है उसमें भी किया जाता है। यह जो लंग्स के एयरवेज होते हैं उसको डायलेट कर देती है, उसका डायमीटर बढ़ा देता है जिससे कि बच्चा आसानी से सांस ले पाता है और उसका जो कफ होता है फेलगम धीरे धीरे लंग से बाहर निकलना शुरू हो जाता है। अत्यधिक खांसी होने से या छाती में कंजेशन होने की वजह से बच्चा ठीक से सांस नहीं ले पाता है और रात में सो नहीं पाता है। इस सिरप का इस्तेमाल करने से जो एयरवेज है उसका डायमीटर खुल जाता है और बच्चा आसानी से सांस ले पाता है और चैन की नींद उसको आ जाती है। यह सिरप काफ़ी सेफ मानी गई है और इसके वेरी रेयर साइड इफ़ेक्ट ना के बराबर साइड इफ़ेक्ट हैं। फिर भी हर सिरप के कुछ ना कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जैसे कि नोज़िया, वॉमिटिंग, स्टोमक पेन, एब्डोमिनल पेन या बच्चा इस सिरप को लेने के बाद रोने लग जाए तो इस सिरप का यूज करना बंद कर दें और अपने पेडियाट्रिक से ज़रूर कंसल्ट करें। थैंक यू।